दिखाऊंगी मेरी बर्जीज़ का बेबी। तो चलो मैं स्टार्ट करती हूँ। जो बर्जीज़ है इसने ही ब्रीडिंग करके जो बेबी है उसको लाया है। तो उसका जो हाड़ी है तो केज पर जो है वो मैं आपको दिखा दूँगी। तो चलो अब दिखा दो। बहुत किचिर मिचिर करती है, कुछ करता है यार। देख रहे हो आप, जो वाइट कलर का बर्ड्स हुआ है। तो जेहेतु उसका मम्मी पापा तो बर्ड वाइट कलर की है तो वाइट कलर की हुए हैं। तो मैं आपको पूरी ऊपर से दिखा दूँगी। जो 4 बर्ड्स हुए थे, एक बर्ड्स जो डेथ हो गया है और ये फिंच है। फिंच का जो लड़की थी तो उसका पेट में एक था और उसका हार्ट अटैक हो गया तो इसलिए वो मर गया। तो मैं बहुत अपसेट हूँ। तो चलो ये है जो बर्ड्स, उसका बेबी देख रहे हो आप। मैं बंद कर देती हूँ। तो चलो अब दूसरे केज पर जो बर्ड्स का बेबी है तो उसको मैं दिखा दूँगी। तो मैं अंदर वीडियो शूट करने के लिए फ़ोन ले गई। देख रहे हो ये जो है, और ये जो बर्ड्स है वो जो बर्ड्स इसका बेबी है वो है। चलो मैं आपको दिखा देती हूँ इसका बेबी। तो वो इतना बड़ा हो गया है तो काट रहा है मुझे और काट रहा है। तो मैं आपको देख रहे हो आप, उड़ जाएगा तो फिर मेरे को मैं पकड़ूंगी तो पकड़ने के बाद तो आपको दिखा देती हूँ। तो चलो उड़ रहे हैं। मैं कैमरा सेट कर देती हूँ। ये जो है ये सामने है वो है, पर केज से बहुत दूरी है। तो मैं दिखा देती हूँ आपको, कोई बात नहीं। पकड़ने में बहुत तकलीफ़ हुई है। चलो भाग जा रहा है। वो उड़ सकता है पर मैं बाहर लेकर छत पर घूमती हूँ। चलो फिर उड़ गया, इसलिए मैं तो नीचे में गान बज रहा है तो इसलिए बहुत प्रॉब्लम। मैं आपको दिखा दी हूँ। चलो बाय।